उन्नीस में बुक किया था और दो हज़ार बाईस से यहाँ रह रहा हूँ ये शिव दर्शन डिप्लेक्स अपने एल नाले सिटी के पास है जिसमें रह रहा हूँ जिसमें यहाँ की मूलभूत सुविधाएं हैं वो आप भी अपने इसमें देखे हैं देख रहे होंगे जो हमें यहाँ नहीं मिली है जिसमें मूलभूत सुविधाएं में मेन तो गटर लाइन था और दूसरा पानी पानी की जो सुविधा थी वो पक्का ही बहुत ज़रूरी थी जिसमें मैं खुद भी यहाँ आके महसूस कर रहा हूँ कि मेरे बाल पूरे उड़ गए जो पानी यहाँ का खराब होने की वजह से और जो हमने इस बाबत इस मामले में हमने ऊडा में भी जाके कई बार अर्जी दी है रिपोर्ट किया है ऊडा के अलावा पुलिस कंप्लेन भी की गई यहाँ की कि ये हमारी सुविधाएं पूरी हो जाए रेरा के पास भी गए रेरा में भी ये किया लेकिन वो आज तक यहाँ की सुविधा नहीं मिली हमें तो मैं अभी ये करता हूँ कि हमारे बिल्डर्स है या उडा वाले हैं जो हमें देने की बात कही गई थी वो कंप्लीट करें जबकि टीपी को कंप्लीट हुए पाँच साल हो गए टी पी यहाँ का ये यह हुआ लेकिन यहाँ की मूलभूत सुविधाएं जिसमें गटर लाइन होती है पानी होता है छोटी छोटी सुविधा है तो छोड़ी दो इलेक्ट्रिक क्या नाम है स्ट्रीट लाइट है वो भी नहीं दी गई है और भी छोटी छोटी सुविधा है तो छोड़ी दो मूलभूत सुविधा है जो पानी और गटर की होती है और इलेक्ट्रिसिटी की वो हमें प्रोवाइड नहीं हुई है इलेक्ट्रिसिटी थोड़ा बहुत चल रहा है लेकिन पानी और लाइन एकदम ही खराब है जिसमें आप देखेंगे इधर पूरा कोशिश करे मेरा नाम सुवेदार दशरथ सामरे इंडियन आर्मी से रिटायर्ड हूँ मैं मध्य प्रदेश का रहने वाला हूँ और मैं यहाँ का गुजरात मॉडल जैसे सुना था मैंने उस हिसाब से मैं यहाँ आके बसने की कोशिश किया बसा हूँ लेकिन यहाँ की जो ગ્રાઉન્ડ હું તો ગલત આ અંદર રહું છું મારું નામ ભરતભાઈ જોશી છે અને જ્યારે અહીંયા આવ્યો હતો ત્યારે એમ હતું કે ભાઈ શાંતિનું જીવન રિટાયર થયા પછી અહીંયા જીવીશું અને બધી વ્યવસ્થાઓ સિટીની અંદર ગુજરાત મોડલની અંદર વડોદરાની અંદર તો ખાસ મળવાની જ છે પણ આપ જોઈ રહ્યા છો કે સોસાયટીની આજુબાજુ ચારે બાજુ ગંદકીનું સામ્રાજ્ય જે સોસાયટીના રહીશોની દયનીય પોઝિશન છે આ પરિસ્થિતિની અંદર વુડાની અંદર જવાબદાર તંત્રને રજૂઆત કરવામાં આવી બિલ્ડરોને વારંવાર રજૂઆત કરવામાં આવી પણ પ્રાથમિક સુવિધાના નામે મીંડુ છે આજ દિન સુધી અમને ગાંધીનગર મોકલે વુડામાં મોકલે અહીંયા બિલ્ડરો પાસે જઈએ પણ અમે દોડી દોડીને થાકી ગયા છીએ બહુ જ મુશ્કેલી પરિસ્થિતિ પણ અમે તો હવે આ તંત્રને જવાબદાર તંત્ર ને સદબુદ્ધિ આવે સુંદરકાંડ ના પાઠ કરીએ છે ઈશ્વર ના શરણે જઈએ અને ક્યાંક એમને સદબુદ્ધિ આવે ને અમને આ પ્રાથમિક સુવિધાઓ આપે